एक गरीब किसान खेत में काम कर रहा था। तभी जंगल से एक चमकदार लाल टोपी पहनकर एक जादुई बंदर आया। उसने किसान को एक अद्भुत बीज दिया और कहा, इसे लगाओ, खुशियां आएंगी। किसान ने बीज लगाया और अगले दिन वहां उग आया एक बड़ा सा चमचमाता तरबूज। इतना बड़ा कि उसमें दोनों ने मिलकर एक सुंदर तरबूज का महल बना लिया। लेकिन एक दिन जंगल से आया एक जलनखोर भालू और उसने गुस्से में आकर महल तोड़ दिया। फिर अपने टूटे हुए महल को देखकर किसान और बंदर रोने लगे। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।